सिलीगुड़ी में बढ़ते सर्दी खांसी बुखार के मामलों से सहम रहे हैं लोग। नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर समय और मैं हूं आपके साथ रियांशी। इस समय सिलीगुड़ी में ही नहीं बल्कि देश भर में सर्दी खांसी और बुखार के मामले सुर्खियों में हैं। पिछले कुछ दिनों से सिलीगुड़ी में सर्दी खांसी और बुखार के मामलों में वृद्धि हो रही है। परिवार में किसी एक व्यक्ति को यह लक्षण होने पर पूरे परिवार को यह संक्रमित करने लगता है। इससे कुछ लोग डर भी गए हैं। पश्चिम बंगाल में कोरोना के बढ़ते मामलों तथा सर्दी खांसी और बुखार से मिलते जुलते लक्षणों के चलते लोगों पर वहम सवार हो जाता है कि कहीं वे कोरोना संक्रमित तो नहीं हो रहे, क्योंकि सिलीगुड़ी और आसपास के इलाकों में कोरोना संक्रमण के मामले देखे जा रहे हैं। उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज अस्पताल समेत उत्तर बंगाल के कई जिलों और जिलों के अस्पतालों में कोरोना रोगी भर्ती हो रहे हैं। मालदा में सबसे ज्यादा कोरोना के लक्षण वाले लोग भर्ती हैं। हालांकि पूरे राज्य में उत्तर 24 परगना, कोलकाता और आसपास के जिले संक्रमण के मामले में सबसे टॉप पर है। वहीं अगर हम सिलीगुड़ी की बात करें तो मैं बता दूं कि सिलीगुड़ी में पिछले कुछ दिनों से बच्चों से लेकर बड़ों तक यह संक्रमण देखने को मिल सकता है। चिकित्सकों ने लोगों से नहीं डरने की अपील की है। चिकित्सकों के अनुसार यह एक वायरल है जो 3-4 दिन में अपने आप ही ठीक हो जाएगा। इससे ना तो डरने की जरूरत है और ना ही अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत है। जब भी मौसम का परिवर्तन होता है तब इस प्रकार के वायरस सक्रिय हो जाते हैं। पिछले कुछ दिनों सिलीगुड़ी और आसपास के इलाकों में जमकर बरसात हुई थी। उसके बाद से मौसम एकदम सूखा हो गया है, ऊपर से गर्मी और चिलचिलाती धूप। ऐसे मौसम में वायरल का अटैक शुरू हो जाता है। सिलीगुड़ी के चिकित्सकों ने लोगों से कहा है कि अगर किसी को सर्दी खांसी बुखार आदि हो तो वह अपने घर पर ही 3-4 दिन आराम करे, बुखार की सामान्य दवाई ले और किसी भी तरह के एंटीबायोटिक लेने से बचें। 3-4 दिन में ही आप स्वस्थ हो सकते हैं। उन्होंने कहा है कि विशेष परिस्थितियों में ही अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत है, अन्यथा वायरल फीवर 3-4 दिन में अपने आप ही ठीक हो जाता है। इस समय बता दें कि बच्चों के स्कूल खुले हैं। छोटे बच्चों को गर्मी ज्यादा लगती है, कड़ी धूप में उन्हें स्कूल जाना पड़ता है। प्यास लगने पर तुरंत पानी पी लेते हैं। ऐसे में बच्चों को सर्दी जुकाम होना स्वाभाविक है। अगर किसी बच्चे को यह समस्या होती है तो अभिभावकों को चाहिए कि बच्चों को स्कूल नहीं भेजें और घर पर ही उनकी देखभाल करें जब तक कि बच्चा पूरी तरह स्वस्थ नहीं हो जाता। फिलहाल अगर वर्तमान की बात करें तो मैं बता दूं कि वर्तमान में सिलीगुड़ी और आसपास के इलाकों में वायरल फ्लू जैसे मामले कितने बढ़ गए हैं, अस्पतालों में जाकर देखने से इसका आसानी से पता चल जाता है। सिलीगुड़ी जिला अस्पताल अथवा उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज अस्पताल आने वाले अधिकांश रोगी सर्दी बुखार और खांसी के लक्षण वाले हैं। सिलीगुड़ी के प्रमुख दोनों सरकारी अस्पतालों की ओपीडी में सुबह से ही मरीजों की कतार लग जाती है। আমরা দেখতে পাচ্ছি বেশ প্রত্যেক দিনই করোনার জন্য যে কোনো পেশেন্ট আসলে হসপিটালে চিকিৎসা করতে তাদেরকে করোনা টেস্ট করা হচ্ছে, কিন্তু প্রায় প্রত্যেক দিন মানুষের অবহেলায় বলুন আর অসচেতনার অভাবেই বলুন 2-4 জন করোনা রোগী প্রায় প্রত্যেক দিনই এখানে ধরা পড়ছেই। এবং আমি বলবো মানুষকে আর একটু সচেতন হতে, প্রশাসনকে আর একটু উদ্যোগ নেওয়ার জন্য। কিন্তু তার সঙ্গে সঙ্গে আরেকটা জিনিস লক্ষ্য করছি যে এই গ্রামীণ হাসপাতালে যে কোনো রোগী, সে জ্বর হোক সর্দি কাশি হোক কিংবা কারো হাত ভেঙে গেছে পা কেটে গেছে, লক্ষ্য করছি যে বিশেষ কিছু ডাক্তারবাবুরা সেই রোগীকেও করোনা টেস্ট করার জন্য বলছে। আমি মনে করি এটাতে সরকারের একটা বড় অংশের ক্ষতি হচ্ছে এবং মানুষকেও হ্যারাসমেন্ট করা হচ্ছে। মনে করি যাদের যে সমস্ত পেশেন্টের সিমটম আছে অর্থাৎ সর্দি কাশি জ্বর, তাদেরকে যদি বাধ্যতামূলক করোনা টেস্ট করা হয় তাহলে খুব ভালো হয়। এবং করোনা যেহেতু একটা মারণ রোগ সেহেতু মানুষকেও সচেতন হতে হবে, প্রত্যেককে মাস্ক পরতে হবে এবং নিজের এলাকাতে সবাইকে সচেতন করতে হবে। আপনার নাম? আমার নাম পীযূষ পান্ডে, আমি এলাকার বাসিন্দা এবং আমি এলাকার ব্যবসায়ী। আমি প্রত্যেক নিয়তই এই জিনিসগুলো লক্ষ্য করছি। फिलहाल अपना ध्यान रखें और बता दें कि यह खबर आपके लिए
हमारे प्रतिनिधि सुरेंद्र श्रीवास्तव की रिपोर्ट पर आधारित है। शहर से जुड़ी हुई तमाम लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए लगातार हमारे साथ बने रहे और देखते रहे खबर समय। हर समय खबर समय। धन्यवाद।